एक दिन डब्बू तालाब के पास खेल रही थी कि तभी डब्बू दौड़कर गई और देखा कि एक बिल्ली सड़क किनारे घायल पड़ी है। उसने पत्तों से पट्टी बनाई और बिल्ली को पानी पिलाया। इसके बाद डब्बू और सिम्मी बहुत अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन डब्बू जंगल में फल लेने गई थी कि तभी एक जंगली लोमड़ी ने उस पर हमला कर दिया। डब्बू डर गई और जोर से चिल्लाई। उसने डब्बू की आवाज सुनी और वह तेजी से दौड़ी और अपने नुकीले पंजों से लोमड़ी को डराकर भगा दिया। सिम्मी ने उसे गले लगा लिया। मैंने कहा था ना, दोस्ती में हम एक दूसरे का साथ कभी नहीं छोड़ते। पर कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।